देखिए, हमारे पास है ये अश्वगंध नौगारी। इसको हमने 10 ग्राम तोल लिया है और तोलने के बाद ये देखिए ये अश्वगंध नौगारी है। ये देखिए इसको हमने पीस लिया है शुद्ध करके, पीस के, और ये देखिए हमने पाउडर बना लिया है। इसका हमने क्या करना है, देखिए इस पाउडर का हमने क्या करना है। इस पाउडर को हमने मतलब 10 ग्राम लिया है और 10 ग्राम इस पाउडर को अश्वगंधा नगौरी है, ये अश्वगंधा नगौरी का पाउडर है। अश्वगंधा आपको दिखाइए हमने तोल लिया, तोल के और ये हमने पाउडर बना लिया है इसका, इसको शुद्ध करके। और क्या करना है, इसमें 20 ग्राम सूजी मिलाकर और इसको घी में भून लेना है। अब हमने घी में भून लिया और इसमें 60 ग्राम हमने खांड मिला लेंगे। खांड मिला लेंगे इसमें, या फिर खांड की चाशनी में हलवा बना लेंगे इसको। ये एक खुराक है, सुबह 15-20 दिन खाने से हमारी कमर दर्द में आराम हो जाता है। गठिया वाले को भी इससे आराम मिलता है, खांसी वाले को भी इससे आराम मिलता है, और अगर दमा है उसको भी इससे आराम मिलता है। ये हलवा बना के खा के देखिए। अपने वैद्य व डॉक्टर की सलाह ले लीजिए, अच्छी होती है। हमने तो बहुतों को बताया, बहुतों ने प्रयोग किया और वो ठीक हुए। हमने आपको बताया है, आप इसका प्रयोग कीजिए व कमेंट में बताइए कि आपको कितना फ़र्क हुआ, या मेरे को आप फ़ोन पर भी बता सकते हैं। सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक, सुबह 10 से पहले शाम 6 के बाद फ़ोन करने का कष्ट ना करें। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को शेयर ज़रूर करें ताकि औरों का फ़ायदा हो सके, औरों का भला हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।